हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका सहल द एक्सप्लोरर में। तो देखिए यहाँ पर है साइकिल का रास्ता, तो यहाँ पर गाड़ी खड़ी करनी गलत है, उन्होंने खड़ी कर रखी है, गलत है। ठीक है, तो मैंने थोड़ी सी आगे खड़ी की है और आप बाकी बातें गाड़ी में चल के करेंगे। एक थोड़ी सी समस्या है, थोड़ी अलग टाइप की समस्या है, मेरे अकेले के साथ नहीं है, काफ़ी लोगों के साथ है। तो मैं बताता हूँ आपको क्या है वो प्रॉब्लम। समस्या क्या है दोस्तों, जैसे अभी गाड़ी में आगे हैं, एंड्रॉयड ऑटो से अपना मोबाइल कनेक्ट है, ठीक है, और एम्पलीफायर लगवाने के बाद बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आई होगी जब वो अपग्रेड करवाते हैं एम्पलीफायर के साथ अपने स्पीकर्स फ्रंट के और रियर के जैसे भी हैं, तो जो बीप साउंड है या फिर मतलब जो इनबिल्ट साउंड है गाड़ी का वो बहुत ज़ोर से आता है। जैसे कि अब मान लो आपको गूगल के थ्रू कोई वॉइस कमांड देनी है, तो देखिए बीप बहुत ज़ोर से आएगी। ये देखिए बहुत ज़ोर से बोलता है, ठीक है, और ये देखिए I don't understand. तो ये समस्या है बहुत ज़ोर से। और जैसे अपना स्टार्टअप साउंड है वो भी बहुत ज़ोर से आता है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, एक बार सुनवाता हूँ। रियर गियर की बीप भी बहुत ज़ोर से सुनाई देती है, जैसे अभी सुनाता हूँ आपको। ये अभी थोड़ा सा ठीक आपको सुनाई दे रहा होगा, लेकिन ये काफ़ी बार बहुत तेज़ी से सुनाई देती है। तो यानी कि जो डिफ़ॉल्ट साउंड होता है गाड़ी के अंदर वो एम्पलीफायर वगैरह लगाने के बाद बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। तो उसी का सोल्यूशन करवाने मैं आज जा रहा हूँ, तो देखते हैं कुछ समाधान होता है कि नहीं। रिसेंटली एक सब्सक्राइबर अपने उन्होंने ये क्वेश्चन किया था, तो उनको भी आज शायद आंसर मिल जाएगा कि इसको कैसे ठीक किया जा सकता है। देखते हैं क्या होता है और चलिए आगे चलते हैं और वहीं बातचीत करते हैं आगे की। फ्रेंड्स, एक और गाड़ी खड़ी है अपने पास, स्कॉर्पियो S9 ही है और इसमें एम्प नहीं लगा हुआ, कंपोनेंट लगे हुए हैं, देखिए आप, कंपोनेंट फिट है लेकिन एम्प नहीं है। तो देखते हैं दोस्तों इसमें स्टार्टअप साउंड कितनी आवाज़ करता है। चाबी लगा लेते हैं। देखिए बिल्कुल बिल्कुल मिनिमम, और अपनी वाली में चिक चिक के बोलता है। अभी सुनाता हूँ अपने वाली का भी, और अपने वाले का सुनाता हूँ आपको। स्टार्टअप साउंड एकदम चिक चिक के बता देगी कि हाँ भाई मेरे को ऑन किया जा रहा है। ऐसा साउंड आता है जी, ये फर्क है, तो यही ठीक करवाएंगे आज। और ये जैसे ऑन होती है रेडियो ऑन हो जाता है और बड़ा जोर से ऑन होता है। तो दोस्तों देखो चमन लाल जी आ गए हैं, मैं हूँ कार लाइफ कस्टम पे और काम शुरू हो गया है। समस्या क्या है, क्या हल निकालेंगे आज ही सारा चेक करेंगे। और आज दोस्तों कन्वर्टर भी चेंज करवाएंगे, ठीक है। पहले इस समस्या का हल करवाते हैं, फिर कन्वर्टर चेंज करवाते हैं। आइए यहाँ ना बड़ी बड़ी गाड़ियाँ आती है, देखो पोर्ट से आई है, ये भी किसी काम के लिए आई है यहाँ पर, अभी पता नहीं है। इसका साउंड ही खतरनाक है दोस्तों। स्पोर्ट्स कार भाई ज़बरदस्त लग रही है। ये करने लगे अभी। क्या कर रहे हो, क्या काम कर रहे हो? एग्जॉस्ट लगेगा इसमें। एग्जॉस्ट? क्या एग्जॉस्ट के लिए आई है दोस्तों, ये देख रहे हो? आवाज़ अभी वैसे काफ़ी अच्छी आ रही इसकी। बहुत प्यारी गाड़ी थी दोस्तों। वो समस्या लगभग सोल्व हो गई है, लेकिन उसकी फिटमेंट बाद में की जाएगी। और उससे पहले अपना जो कन्वर्टर मैंने एक बार पहले ट्राई किया था, वो लग नहीं पाया था उस टाइम पे, तो आज ट्राई कर रहे हैं कि लग जाए। वो देखिए नीचे पड़ा है बोन्स का सेट, और उसके लिए सीटें उतारी जा रही हैं। ये टाइम टेकिंग चीज़ें हैं जी, अगर कभी भी आते हो तो फुल टाइम लेके आओ। तो आज मेरे को थोड़ा टाइम लगा, तो ये करवा लेते हैं, थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट हो जाएगा, इन्हेंस हो जाएगा साउंड क्वालिटी में भी। और जो ज़ोर से साउंड आता था एकदम, जैसे वॉइस कमांड वगैरह देनी है तो बीप की साउंड बहुत ज़ोर से आती थी, तो वो भी थोड़ी सी ठीक हो जाएगी। तो होने देते हैं काम, आपको दिखाता हूँ लास्ट में या बीच में जो कुछ इंपॉर्टेंट होगा वो भी शेयर करूँगा। लाल जी है, लास्ट में फिट करोगे, क्या बोल रहे थे आप? पहले पूरा खोल के ट्यूनिंग करेंगे, फिर उसके बाद में इसकी प्रोग्राम जो है उसको सेट करेंगे। ओके, पहले प्रोग्रामिंग सेट कर रहे हैं, लास्ट में मतलब वायरिंग जो है पक्की करेंगे ना, कनेक्शन। हाँ जी। तो कभी भी आए तो आप कार लाइफ कस्टम पे चमन लाल जी को जरूर बुलाना, क्योंकि इन्हीं को ही पता है, अच्छी जानकारी जो है, 35 साल का एक्सपीरियंस है। थैंक यू। काम चल रहा है दोस्तों, और सीटें उतार ली है, कन्वर्टर भी लगाया है। वो नॉइस पकड़ रहा है, हमिंग नॉइस आती है उसमें, तो उसके लिए भी सारी सीटें उतार के और चमन लाल जी अपने सेट कर रहे हैं। फिर आपको आउटपुट भी सुनवाऊंगा, और जो नॉइस जो डिफ़ॉल्ट वॉइस है क्या वो कम हो गई वो भी आपको मैं दिखाऊंगा।
लगा उधर। तो दोस्तों आज है ना अपना कन्वर्टर भी सेट हो गया है। ये देखिए, ये आपको नीचे नज़र आ रहा होगा है ना, ये देखिए, ये बिल्कुल अपना जो फट्टा लगा हुआ है उसके साइड नीचे ही मतलब सेट हो गया है। और ये इसकी पोजीशन है, इसमें नट लग गया है, खिलेगा नहीं। एक्स्ट्रा स्पीकर लगा है, ये ट्राई किया था, ये काफ़ी छोटा, इसकी आवाज़ का बहुत कम हो गई थी। तो इसके अंदर अपना यहाँ पर एक एक्स्ट्रा स्पीकर लगा है। किस साइड सेट हुआ भाजी? ये अंदर साइड। अच्छा, इस साइड है। ये देखो, आपको थोड़ा दिख रहा होगा ये। अब अपनी जो भी डिफ़ॉल्ट साउंड होगा ना गाड़ी का, वो सारा इस स्पीकर से आएगा और बिल्कुल भी एनोनिंग नहीं लगेगा, बिल्कुल भी तेज़ नहीं लगेगा, बिल्कुल सेट हो गया है मामला। आपको एक बार पूरा ये देखिए, अभी बिखरा पड़ा है सारा, कुछ सेट होने के बाद एक फाइनल जो सेटअप हुआ है उसका भी एक व्यू दिखा दूंगा मैं, और अपनी प्रॉब्लम सोल्व होगी। आपको वो साउंड वगैरह मैं दोबारा सब कुछ चेक करवाऊंगा। तो एक बार ये सेट होने देते हैं, फिर करते हैं बात। सारा काम सेट किया जी चमन लाल जी ने, तो इनका बहुत बहुत धन्यवाद करेंगे हम। बहुत बहुत धन्यवाद है पाजी आपका, क्योंकि बहुत दिनों से समस्या हो रही थी। और अब अपने एक सब्सक्राइबर का सवाल भी था इस सॉल्यूशन को लेके, क्योंकि जो भी एम्पलीफायर वगैरह लगाते हैं ना आफ्टर मार्केट, तो ये साउंड बहुत बढ़ जाती है जो डिफ़ॉल्ट आपने अभी सेट की है। तो उन सबको भी पता लग गया होगा कि चमन लाल जी के पास आएँ चंडीगढ़ में और ये समस्या का सॉल्यूशन करवाएं। ठीक है, मैं आपका नंबर भी दे दूँगा। ठीक है जी, तो चमन लाल जी का नंबर मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, आप इनसे बात कर सकते हैं। अगर स्कॉर्पियो से रिलेटेड या किसी भी गाड़ी से रिलेटेड, म्यूजिक सिस्टम से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम आ रही है, तो आपको सोल्यूशन बताएंगे और आपकी गाड़ी को ठीक भी करके देंगे। ठीक है जी, तो चलिए अब इनको सेट करने देते हैं, फिर करेंगे बाकी बात। तो दोस्तों, जब अपनी गाड़ी का काम हो रहा था तो वीर जी मिल गए अपने को। तो वीर जी मिल गए, अपने सब्सक्राइबर भी हैं। नाम बता वीर जी आपका? सिमरजीत सिंह जी। सिमरजीत है भाई, मिल गए हैं। तो ब्लॉग देखते हो जी अपना? हाँ जी, तो टायर तो पछानी में गड्डी। ठीक है जी, ठीक है। आपके टायर देखे ना थार वाले? हाँ हाँ। मैंने और टायर मैंने पहचान थी मुझे इसकी, प्योर स्कॉर्पियो को ये टायर नहीं है, तो आपकी गाड़ी की टायर है ये। कैसी लगती है वीडियो अपनी? अच्छी लगती है, अच्छी लगती है। ठीक है जी। लगे रहो चलो सपोर्ट करते रहो आप लोग, सपोर्ट कीजिए, आप लोग का प्यार है वैसे। हाँ जी, हाँ जी। आज वाली ये वीडियो आज ही शूट कर, आज शाम को आ जाएगी। ठीक है, आप देखना जी। हाँ जी, हाँ शेयर करेंगे आगे। हाँ, इसमें प्रॉब्लम आती है ना, जैसे एम्पलीफायर लगा लिया तो साउंड है ना, हाँ जी, हाँ जो डिफॉल्ट साउंड है हाँ जी, वो बहुत ज्यादा आ रहा था। अच्छा जी, तो उसको ठीक करवाया है आज, तो पूरी डिटेल वीडियो। ओके ओके ओके। तो आज देखना जी, हाँ जी, शेयर भी करना। हाँ जी, जरूर। तो बहुत बढ़िया जी, आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा। ठीक है जी, थैंक यू, थैंक यू। ये दोस्तों एक सीट फिट हो गई है और एक बाकी है अभी। और ये देखिए आप, एकदम सही से सारा कुछ है ना, वायरिंग बिल्कुल एकदम नीट एंड क्लीन तरीके से हो गई है। ये वाली वायर जो है सीट के नीचे लगेगी, सेंसर काम करता है इससे। और बस अब ये सीट फिट होने के बाद आपको फाइनल दिखाता हूँ, आउटपुट भी सुनवाता हूँ। ये कन्वर्टर था दोस्तों अपना, पहले भी मैंने एक बार ट्राई किया था, लेकिन उस दिन टाइम की कमी की वजह से ये ठीक से सेट नहीं हो पाया था, हमिंग नॉइस आ रही थी। तो आज सॉल्यूशन हो गया इसका, क्योंकि ये 6 चैनल कन्वर्टर है और इससे आउटपुट भी बहुत ही मस्त हो गया है। तो मुझे लगाना था, और साथ में वो साउंड वाला भी काम हो गया है, जो डिफ़ॉल्ट साउंड ज़्यादा तेज़ आता है। ठीक है जी, तो इन सब की आपको एक साथ ही आउटपुट सुनाऊँगा। चलो दोस्तों, मैं अभी आउटपुट चेक कर लेता हूँ कैसा आता है इसका। आप लोगों को शायद कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन एक छोटी सी सू की जो नॉइस होती है ना, इस तरह की, वो मामूली सी आ रही है, क्योंकि वो ये थोड़े से ज़्यादा एक्टिव हैं जो ट्विटर है अपने, उस वजह से। और पीछे मिड लगी है, तो मिड भी थोड़ी ज़्यादा ही सेंसिटिव रहती हैं, तो उस वजह से थोड़ी सी आ रही है। लेकिन ये कोई ज़्यादा एनोनिंग नहीं है। मेन बात है कि अपने हमिंग साउंड नहीं आना चाहिए, तो हमिंग साउंड बिल्कुल नहीं है। और चलिए अब आपको मैं एक बार पैसे पूछ लेते हैं, आज का खर्चा कितना है आप लोगों को वो भी बता देता हूँ, और उसके बाद फिर जो डिफ़ॉल्ट साउंड होता है स्कॉर्पियो का वो आपको सुनवाता हूँ। तो दोस्तों, ये है अपने अभिजीत भाई, काम सारा हो गया है, पैसे दे दिए हैं। पैसे मैं बता दूंगा कितने लगे, लेबर चार्ज ही लगा है, वैसे कुछ ज़्यादा कुछ लगा नहीं है। और कार लाइफ कस्टम के ओनर हैं भाई। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा, कि ऐसा भी किसी भी टाइप का काम हो है, सोल्यूशन आप दे देते हो। जी सर, ठीक है, तो आपसे कॉन्टेक्ट कर लेंगे जब भी आना चाहेंगे। तो चलो दोस्तों, अभी मैं आपको दिखा देता हूँ जो अपनी समस्या थी वो सॉल्व हुई कि नहीं। तो चलिए डायरेक्ट वहीं पर मिलते हैं। लाइट पे खड़ा हूँ मैं, और देखिए आपको जो मैं पहले नेविगेशन वाली ये दिखा रहा था ना, वॉइस कमांड वाला सिस्टम, तो देखिए अभी आवाज़ कितनी आती है। ये देखिए बड़ी ही मिनिमल आ रही है। एक तो यहाँ पर अपना एक स्पीकर फिट हो गया है,
उसमें से आवाज़ आती है, और एक पीछे बूफर में से आती है, तो बिल्कुल ही सही आती है। तो फ्रेंड्स अभी मैंने गाड़ी चला के भी देख ली है, और अभी देखिए गाड़ी स्टार्ट भी है, और मैं आपको हमिंग नॉइज़ सुनाता हूँ। देखिए रेस दूंगा मैं, रेस दे रहा हूँ जैसे, तो आपको कोई हमिंग साउंड भी नहीं आएगा। तो ये भी समस्या हल हो गई है, और ये देखिए ये भी हम समस्या अपनी हल हो गई है। तो इस तरह से अगर किसी को ये प्रॉब्लम आ रही थी ना एम्पलीफायर लगाने के बाद और बहुत तेज़ हो गया था साउंड, तो उसके लिए ये सॉल्यूशन है, एक एक्स्ट्रा स्पीकर लगेगा और आपको इस चीज़ का सॉल्यूशन मिल जाएगा और समस्या भी आपकी हल हो जाएगी। डैप बाउंस का 6 चैनल कन्वर्टर लगने के बाद काफ़ी मुझे खुद फील हो रहा है कि इम्प्रूवमेंट काफ़ी अच्छा हुआ है। ठीक है, तो क्या क्या साउंड था जो डिफ़ॉल्ट आता है, एक तो ये आता है, तो ये ज़्यादातर अब पिछले मतलब सबवूफर में आवाज़ आती है इसकी, और एक जो यहाँ स्पीकर लगा है उसमें। चलिए दोस्तों, आपको कुछ और भी 1-2 साउंड है जैसे पीछे से आने लग गए, और कुछ ये स्पीकर यहाँ पर लगा जो मैं बता रहा था आपको, यहाँ पर फिट हुआ, उससे आते हैं। तो जैसे हम यहाँ पर अगर वॉइस कमांड का दबाएंगे तो ये पहले भी ऐसा ही था, अब भी ऐसे ही आ रहा है। तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम इससे थी, ठीक है, और कॉल करने पे समस्या थी एक, तो ये भी ठीक हो गया है। और अगर कॉल करते हैं तो देखिए मैं इस मोबाइल से अपना कॉल कर लेता हूँ, तो कॉल में पहले बहुत ज़ोर से साउंड आता था, और अब देखते हैं कैसे आएगा। ऐसे मैं ऑलरेडी चेक कर चुका हूँ, अभी आप लोगों को देखिए बहुत ही मिनिमल आ रहा है। तो पहले ये जो टोन है, घंटी है मतलब रिंग टोन है, बहुत ज़ोर से बजती थी, अब ये भी सही हो गई है। और पहले ये साउंड भी, अब कम से कम आप यहाँ से है ना कम ज़्यादा कर सकते हैं। ठीक है, आवाज़ ठीक आ रही है? हाँ, तो आवाज़ ठीक आ रही है और मेरे को भी ठीक ठाक सुनाई दे रही है दोस्तों। ठीक है, तो ये एक टेस्ट था। तो इस तरह से समस्या का समाधान अपने को मिल गया है, और उम्मीद करूँ आप लोगों को भी इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। एक भाई जिनका सब्सक्राइबर अपने उनका कमेंट था, उनको भी अपना सॉल्यूशन मिल गया होगा, एक्स्ट्रा स्पीकर लगा के मिल सकते हो। और देखिए आज क्या हुआ, आप लोगों को बताते है ना, मेरा वो बहुत दिन से मोबाइल ढूंढ रहा था, मैं बहुत दिन से मोबाइल ढूंढ रहा था, इसके अंदर पड़ा हुआ मिला है, अभी मेरा हाथ नहीं जा रहा है। तो चलो एक ये भी अच्छा हो गया, आप लोगों के लिए वीडियो बनाते ये कन्वर्टर लगे हुए थे दोस्तों अपने गाड़ी में। ठीक है, इनको बदल के वो लग गए हैं, अभी देखते हैं इनका क्या करना है। इनके लिए मैं एक स्पेशल प्लान रख रहा हूँ, अगली वीडियो में बताएंगे। ठीक है, तो ये चेंज करके अपना डैप बाउंस का लग गया है, जो कि अपनी सीट के नीचे एम्पलीफायर के पास प्लेस हो गया है। तो आज की वीडियो में इतना ही था दोस्तों, उम्मीद करूँगा वीडियो पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आज वाली अच्छी लगी है तो लाइक करें, और आज का वीडियो देखने के लिए थैंक यू। जय हिंद।